फ्रेंड्स, कुक विद सिमरन में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं पनीर के नूडल स्प्रिंग रोल बनाने जा रही हूँ। उसके लिए जो जो इंग्रेडिएंट्स मैंने लिए हैं उन्हें हम देख लेते हैं। उसके लिए मैंने 2 चम्मच बेसन लिया है, 1 चम्मच कॉर्नफ्लोर लिया है, थोड़ा सा हमें तेल चाहिए शैलो फ्राई करने के लिए, नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग, आधी छोटी चम्मच धनिया पाउडर, आधी छोटी चम्मच गरम मसाला पाउडर, आधी छोटी चम्मच देगी लाल मिर्च, इससे कलर बहुत अच्छा आता है, और आधी छोटी चम्मच काली मिर्च पाउडर, और थोड़े से नूडल्स जिसको मैंने बॉईल करके रख लिया है। और पनीर के इस तरह से हमने लंबे लंबे स्लाइसेस करने हैं। तो सबसे पहले हम एक बॉईल लेंगे, उसके अंदर हम अपना बेसन डाल देंगे, कॉर्नफ्लोर, नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग, आधा छोटा चम्मच गरम मसाला पाउडर, आधा छोटा चम्मच धनिया पाउडर, काली मिर्च पाउडर। अगर आप ज़्यादा तीखा खाते हैं तो आप इसे ज़्यादा भी डाल सकते हैं, और देगी मिर्च, ये तेज नहीं होती बिल्कुल भी। ये हम सब्जियों में या किसी भी चीज़ में कलरिंग के लिए यूज़ करते हैं। इसे मिक्स कर लेना है अच्छी तरह। इसमें थोड़ा सा पानी डाल के हम इसका एक गाढ़ा सा मिक्सचर तैयार कर लेंगे। धीरे धीरे करके हमने पानी डालना है, एकदम से सारा पानी नहीं डाल देना। देखिए हमने अपना मिक्सचर तैयार कर लिया है। अब इसके अंदर हम अपने पनीर को मैरिनेट करेंगे इस तरह से। ये देखिए, और एक एक नूडल लेके हम इसके ऊपर लगाएंगे। ये इस पे चिपक जाएंगे अच्छी तरह से। ये बच्चों को बहुत टेस्टी लगते हैं। इसको आप स्नैक के टाइम में भी बना के खा सकते हैं। और पनीर तो वैसे ही बहुत हेल्दी होता है शरीर के लिए, हमारी बॉडी के लिए, और बच्चे इसको बहुत पसंद करते हैं। ये देखिए, ये कुछ इस तरह से दिखेंगे बनने के बाद। अब मैं इसको एक प्लेट में निकाल लेती हूँ, और सभी हम इस तरह से बना के रख लेंगे। देखिए हमने सारे पनीर रोल्स तैयार कर लिए हैं। अब हम अपना तेल चढ़ाते हैं। मैंने पैन रख लिया है। अब इसके अंदर हम शैलो फ्राई करने के लिए थोड़ा सा ऑयल डालेंगे। आप इसे फ्राई भी कर सकते हैं जैसा आपको पसंद हो। देखते हैं हमारा तेल गर्म हो गया कि नहीं। जी हाँ, हमारा तेल गर्म है। अब हम इसमें एक एक करके अपने रोल्स डालेंगे। गैस मैंने अब सिम ही कर दी है। अब हम इसे धीरे से पलट लेते हैं एक स्पून की हेल्प से। देखिए हमारे ये तैयार हो चुके हैं। अब हम इसे एक एक करके अपने अब्जॉर्बिंग पेपर पे निकाल लेते हैं। ये खाने में बहुत ही टेस्टी होते हैं, और बच्चों के लिए बहुत हेल्दी है ये, और कुछ अलग से आइटम है ये, नई बिल्कुल, जिसे आपके बच्चे बेहद पसंद करेंगे। लीजिए हमारे पनीर नूडल स्प्रिंग रोल तैयार हैं। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ इसको लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करना, और कमेंट बॉक्स में जरूर लिखना कि आपको ये कैसे लगे। थैंक यू।